वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र के समस्त पूज्य गुरुजन, प्रबुद्धजन, अभिभावकगण, महिलाएं एवं बहनों तथा प्यारे छोटे छोटे बच्चों, आप सबों के श्री चरणों में कोटि कोटि चरण स्पर्श चरण वंदना। वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र की आवाज आपके द्वार तक। वारिसनगर के वारिसों को अभिनव राज का पैगाम। अब तक क्या खोया क्या पाया, करना होगा अब इस पर काम। बहुत हो चुका अब और नहीं, उठो जागो अपने अस्तित्व के लिए, अपने लिए नहीं अपने आने वाले पीढ़ी के लिए। आपका वारिस आपको करेगा सलाम। अभिनव राज दिल से वारिसनगर की आवाम को हाथ जोड़कर कर रहा प्रणाम। धन्यवाद।